अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब दोस्त कैसे हैं? ये मेरे पास V8 आई है, 2021 मॉडल है। ये आप चेक कर सकते हैं कि गाड़ी की जब मैं स्विच ऑन करता हूँ तो चक लाइट जो है ना थोड़ी देर बाद आती है। ये आप चेक कर सकते हैं, अभी आई है। ठीक है। और इसके अंदर चेक इंजन विजिट टू डीलर लैंड डिपार्टमेंट ड्राइवर VGRS चेक इंजन लैंड डिपार्टमेंट चेक VGRS ड्राइव स्टार्ट ब्रेक ओवरहेड हेडलाइट, ये सारे जो है ना साइन आ रहे हैं। और गाड़ी सेल्फ लेती है लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। तो इसको जो है हम डायग्नोस करेंगे। सबसे पहले स्कैनर लगाएंगे, क्योंकि लाइट जो है ना वो मतलब थोड़ी देर बाद आ रही है, तो इसकी जो IG वाली सप्लाई है ना वो बाद में मिल रही है, जल्दी जो है ना रिस्पॉन्स नहीं दे रही। तो ये हम DTC चेक कर रहे हैं। इसके DTC तो और चीज़ों के अंदर भी बहुत आ रहे हैं। और लास्ट कम्युनिकेशन विद यार सेंसर, ये मतलब लास्ट कम्युनिकेशन के कम्युनिकेशन ही नहीं कर रही गाड़ी। तो सबसे पहले इसका मैं लेफ़्ट राइट साइड जो ग्रिप होते हैं उनको चेक किया है। उनको चेक करने के बाद फिर इसका बाहर फ्यूज़ चेक किए हैं। तो ये एक फ्यूज़ IG EFI वाला जो फ्यूज़ लगा होता है ना, ये सामने, ये और फ्यूज़ के अंदर करंट आ रहा है। इस लाइन में और के अंदर करंट आ रहा है, लेकिन इस एक के अंदर जो है ना ये करंट नहीं आ रहा। तो मेरा तो शक पड़ा था कि इस रिले के अंदर मसला हो सकता है। ठीक है, ये फिर मैंने रिले खोली है। रिले खोलने के बाद इसके साथ कोई एक्स्ट्रा ये चीज़ लगी होती थी। इस तो ये मैंने चेक किया तो इसके नीचे एक छोटे से ट्रैकर की डिवाइस लगी हुई थी। ये ट्रैकर की जो है ना IG के साथ ये ट्रैकर डिवाइस लगी हुई थी, जिसकी वजह से वो करंट जो है ना प्रॉपर पास नहीं कर रही थी। ये है GPS वाली, लेकिन ये फिर भी ये है ना इसके अंदर माल फंक्शन आ रहा था, जिसकी वजह से वो करंट जो है ना पास नहीं कर रही थी। अभी ये आप चेक कर सकते हैं कि ये 12 वोल्ट मैंने फ्यूज़ के अंदर चेक किया, तो ये 12 वोल्ट इसके अंदर आ रहा है। मतलब जो एरर था वो इसके ट्रैकर वाली डिवाइस के अंदर था। ट्रैकर वाली डिवाइस जो है ना वो शॉर्ट कर रही थी, जिसकी वजह से इंजन चक लाइट भी थोड़ी देर बाद ऑन होती थी और गाड़ी भी जो है ना स्टार्ट नहीं होती थी। अभी माशाल्लाह ये गाड़ी स्टार्ट हो गई है। उसके बाद ये मैं कोड क्लियर करूँगा, ये सारे कोड क्लियर हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो अभी ये चेक करें, ये सारे साइन जो है ना चले जाएंगे। इसके आगे इसका जो IG का जो करंट है वो इसके IG के अंदर करंट के अंदर मसला था, क्योंकि वो ट्रैकर जो उस IG के अंदर लगा हुआ था वो जो है ना डिस्टर्ब कर रहा था। ट्रैकर वो वाला नहीं है, डिस्कनेक्ट करने वाला नहीं था। ये ट्रैकर सिर्फ GPS लगा हुआ था। एक तो होता है ना वायर को काट के दरमियान में ट्रैकर लगा देते हैं, ये GPS वाला था। लेकिन ट्रैकर की जब डिवाइस शॉर्ट होती थी उसकी वजह से वो करंट को ब्रेक कर देती थी, जिसकी वजह से ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी।